ओम शांति। बाप दादा की मधुबन आज आप सभी को बाप दादा के साथ चारों तरफ की मधुबन की नज़ारा दिखाएंगे। पांडव भवन, उसके साथ शांति वन की परिसर। चलिए बाप दादा की याद प्यार में रहते हुए हम सभी चारों तरफ यात्रा करेंगे।
शांति दी, ओम शांति दी। वहाँ आके बनाइए वीडियो बनाइए। पानी तो दिख ही नहीं रहा है, अंधेरा अंधेरा ही दिख रहा है। नहीं, इसमें थोड़ा फर्क पड़ता है। हाँ वो दिख रहा है, वो तो दिख रहा है, अभी दिख रहा है। बनाओ वीडियो, जा वो देखो बंदर भागा, वो वीडियो में आया कि नहीं पता नहीं, देखा है 250
ये गोला क्यों काम नहीं है